देखा ये गुलाबी नस्ल जो है एक नंबर माल है निमास में भी जो है हर जात निमास लगंदी है चंगी काफी माल जो है जो मेरे खुद का है संग जो खुद का है तमाम यहाँ पर जोड़ों का दुआर खेती प्यारी चाय मज़ीद वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल एंडस ग्लोब और घंटी का बटन दबाना ना भूलें।